यदि ये 3 पक्षी आपको बार बार दिखाई दे तो समझ जाना कि होने वाले हैं ये काम। नंबर 1, यदि आपने कोई नया बिजनेस चालू किया है तो बार बार तोता दिखाई दे तो समझ जाना कि आपको उस काम में सफलता मिलने वाली है। यदि आपको उल्लू दिखाई देता है तो समझ जाना कि ये धन का संकेत देता है। नंबर 3 को जानने से पहले अगर आप भोलेनाथ के भक्त हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नंबर 3, आपको बार बार चील दिखाई दे तो समझ जाना कि आपके पूर्वजों का आशीर्वाद आपके